सबसे पहले गाइस ये वीडियो देखो। जलवा है हमारा। अरे भाई तुम लोग का नाम लिस्ट में नहीं है। चीटिंग करता है तू। अगर आपको भी ये वाला साउंड इफेक्ट चाहिए तो सिंपल इस वीडियो को लाइक करना है और मेरे पेज को फॉलो करना है। उसके बाद आप लोग को बायो में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, वहां से आप लोग साउंड इफेक्ट को ले सकते हो। ठीक है।